1 2 3 4, उसके बाद स्लिप द रैम। वन टेराबाइट SSD। सर ऊंचाई का फर्क पड़ रहा था बहुत, इसको भी ऐसे ऊपर खींच के ही करना पड़ेगा। हो गया, बिल्कुल सेट हो गया। यहाँ लगाने की जरूरत नहीं, ये पूरा हो गया, कनेक्टर लग गया, ये दोनों ऊपर से लग जाएगा। ठीक है, ये बॉडी का है। हाँ अब क्या सर, ये अपना चालू कर दो। चालू कर दी, सुन रहे ना और से नहीं ना। अरे तब फूसे उड़ा दे रहा हूँ मैं तो। वैसे तो पैसा हो इस वीडियो कितना हो गया इसका? ये ना, ये यहाँ पे गलत लगा रहा है ना। ये लग गया, लेकिन ये वाला ना लगाते वक्त मुझे लग रहा था इसका सेम फ्रीक्वेंसी नहीं है, चल रहा है ना वीडियो। ठीक है, आपको अगर कोई दिक्कत नहीं, ढक्कन लगा दो फिर। रैम और रोम में पीस लगा दूंगा। उसका काम है करते करते स्ट्रीमलाइन करना, यही तो होता है, स्ट्रीमलाइन करते करते। ये बूट चला के ना अभी क्या करेंगे पता है सर, बंद कर देंगे। हैं यूएसबी क्यों नहीं दिया? यूएसबी तो किया मैंने ना, यूएसबी ब्रैकेट में लिखा था सैनडिस्क, इस कंपनी का नाम। हाँ इसमें ये तो हमने किंगस्टन का लिया, मैन्युफैक्चरिंग सैनडिस्क है।
तो वो उसी का नाम आया ना, नहीं तो बोट थोड़ी ना होता। बस अब मैं क्या सोच रहा हूँ, और ये चल गया बांडो 11 में। हाँ सही कह रहा हूँ। टेढ़ा रहता है।